महाराष्ट्र टुडे 24 फोर न्यूज सत्य परिस्थितीचा सविस्तर आढावा बनावट नोटांचा घरात छापखाना पोलिसांनी केली अटक नवीन आपासने युट्यूब वर पाहून केला कारनामा नवी मुंबई पोलिसांच्या मध्यवर्ती गुन्हे शाखेने तळोजा भागातील तोंडरे गावातून घरातच बनावट नोटा छापणाऱ्या एका तरुणाला अटक केली आहे प्रफुल्ल पाटील वय सव्वीस असे आरोपीचे नाव असून दोन लाख तीन हजारांच्या नोटांसह लागणारे साहित्य जप्त केले आहे तळोजा एम आय डी सीतील तोंडरे गावात राहणारा प्रफुल्ल पाटील संगणक व प्रिंटरद्वारे तयार केलेल्या बनावट नोटा एजंटमार्फत बाजारात चलनात आणत होता याबाबतची माहिती गुणीशाखा मध्यवर्ती कक्षाला मिळाली होती त्या आधारे गुन्हीशाखेच्या पथकाने बुधवारी दुपारी छापा मारला होता यावेळी पोलिसांना दोन लाख तीन हजार दोनशे रुपयांच्या पन्नास शंभर आणि दोनशे रुपयांच्या छापलेल्या नोटा सापडल्या गेल्या ते महिन्यांपासून अशाच पद्धतीने तयार केली आहेत याचा तपास सुरू आहे आरोपी नववी नापास प्रफुल्ल पाटील हा नववी नापास आहे काही दिवसांपूर्वी दिल्लीमध्ये संगणक प्रिंटरच्या माध्यमातून बनावट नोटा छापणाऱ्यांची माहिती युट्यूबवर त्याला मिळाली होती या माहितीवरून त्याने तळोजा येथील घरामध्ये बनावट नोटा छापण्यास सुरुवात केल्याचे तपासात आढळून आली आहे पन्नास शंभर आणि दोनशे रुपयांच्या नोटा पोलिसांनी केलेल्या कारवाईत आणि रुपयांच्या रुपयांच्या लाख बनावट नोटा जप्त केली आहेत यासोबतच छपाईसाठी वापरलेले प्रिंटर स्कॅनर्स कलर्स संगणक असा तीन लाखांपेक्षा अधिकचा मुद्देमालही हस्तगत केला आहे महाराष्ट्र टुडे मराठीसाठी ब्युरो रिपोर्ट नवी मुंबई इसके साथ फोन-फोन इसके साथ है यह आरोपी आ, नाइन्थ फेल है आ, लेकिन वो एक रिट रिटेक करके कंपनी है जो कंप्यूटर और पुराने कंप्यूटर और प्रिंटर से उनके पार्ट्स सेपरेट करना सेपरेशन का काम वहाँ पे चलता है उसमें काम करता था तो उसकी वजह से इसको थोड़ा टेक्नोलॉजी का सेवी था टेक्नोलॉजी का नॉलेज था और इसने वीडियो एक यूट्यूब वीडियो दिल्ली पुलिस में जो उसकी जांच में उसने बताया है कि दिल्ली पुलिस ने पहले एक बनावट चलनी नोट का केस रैकेट उद्वस्त किया था तो वो वीडियो पे वो कैसे बनाते थे ये उसने यूट्यूब पे देखा और उसके दिमाग में आइडिया आई कि वो भी कर सकता है उसके लिए उसने ये सारी जरूरी जो सामान था वो प्रोक्योर किया पेपर प्रोक्योर किया नोट पे जो सिल्वर लाइनिंग होती है उसके लिए वो रेडियम का गिफ्ट पैकिंग का सिल्वर और ग्रीन कलर का पेपर आता है वो उसने लाया ये जीएसएम ज़्यादा जीएसएम का थिक पेपर है उसको थिन करने के लिए वो उसको आयरनिंग करता था इस्त्री करता था और इसका ऐसा था कि इसके पहचान वाले को वो जितना रियल करेंसी देगा उसके दस गुना डुप्लीकेट करेंसी प्रिंट करके देता था तो मानो पाँच हजार रुपये अगर रियल करेंसी में इसको मिलते हैं तो वो पचास हज़ार की प्रिंट करके देता था ऐसे उसने अपने एक परिचित प्रतीक एड़े नाम के दूसरा एक आरोपी आज हमने अरेस्ट किया है उसको हमारी टीम कोर्ट में प्रोड्यूस कर रही है उसका कस्टडी लेके इसके पहले उन्होंने कितना ऐसे नोट कहाँ यूज़ किए उसके बारे में अभी हम जांच पड़ताल कर रहे हैं और कौन इसमें इन्वॉल्व है उसकी भी जांच पड़ताल कर रहे हैं ये पाँच सौ के जो डिनोमिनेशन के जो करेंसी नोट्स है वो आम आदमी भी आम इंसान भी और जहाँ भी एस्टेब्लिशमेंट में जाएंगे वो बड़ा जांच पड़ताल करके लेते है पचास और सौ रुपए के ज़्यादा जांच करते नहीं हैं इसकी वजह से लो डिनोमिनेशन के नोट्स जो है वो उसकी छपाई करता था इसके साथ और कोई आरोपी एक अरेस्ट किया है हमने जैसे मैंने अभी बताया और आगे हम जांच पड़ताल कर रहे हैं आज महाराष्ट्र टुडे 24 न्यूज ला सब्सक्राइब करा सत्य परिस्थिति का सविस्तर आढ़ावा पहा